जी ट्यूटर बिक गया। ट्यूटर ने दोस्तों ध्यान रखना चिड़िया उड़ा दी। क्या चिड़िया? वो दोस्तों खेलते ना, तोता उड़, चिड़िया उड़, मैना उड़। दोस्तों एलोन मस्क ने खेलना स्टार्ट किया है चिड़िया उड़, और दोस्तों ट्यूटर की चिड़िया उड़ा दी किसने? एलोन मस्क, पागल सुल्तान ने ट्यूटर की दोस्तों चिड़िया उड़ा दी। भाग 3।